लाहौर पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी नकासियाब लिबासा की मावनत में सरगर्म सेफ सिटी के वर्चुअल पेट्रोलिंग और कैमरों के जरिए वासों को नकासियाब की निशानदही। बारिश के दौरान नशेबी इलाकों में नकासियाब यकीनी बनाने के लिए सेफ सिटी की खसूसी मॉनिटरिंग। सेफ सिटी कैमरों के जरिए वासों को पानी की सूरत हाल की रियल टाइम मालूमात की फरहमी। सेफ सिटी कैमरों की मदद से पानी जमा होने से मसाइल की मुसलसल निशानदही जारी। सेफ सिटी कैमरों से खड़े पानी की तस्वीर वासा को फ्राहम की जा रही है। वासा सेफ सिटी की निशानदही पर मुतल्लिका इलाकों से नकासियाब के इंतजाम कर रहा है। वासा नुमाइंदगान 24 घंटे पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी से ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। शहरी बारिश में गैर जरूरी सफर से गुरेज करें। किसी भी हंगामी सूरत में 15 पर कॉल करें।